अगर आपने डेलिया फ्लावर को ग्रो किया है बल्ब से, हालांकि इसको ग्रो किया जाता है, और इसकी देखभाल का नहीं पता, तो कुछ चीज़ें मैं इस छोटी सी वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहली चीज़ देखिए, इसको खुली धूप में रखना ज़रूरी है। उसके अलावा इसमें रेड माइट्स जो है वो बहुत अटैक करती हैं। तीसरी चीज़, इस पौधे में लीफ माइनर का अटैक होता है। इस पौधे में लाइन सी बढ़ती हुई आपको दिखाई देंगी पत्तियों के ऊपर खास तौर पर। और चौथी चीज़, इस पौधे में पाउडरी मिल्ड्यू बहुत ज़्यादा अटैक करता है, जो धीरे धीरे इस पौधे को ख़त्म कर देता है। तो सफ़ेद सफ़ेद से डॉट आपको प्लांट की लीव्स पर गिरे हुए दिखाई देंगे। इसलिए इस पौधे पर फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड का जो स्प्रे है हर 15 दिन में ज़रूर कीजिएगा। पौधे को खुली धूप में रखिए और